दोस्तों, सर्दी में जुकाम खांसी जैसी समस्या बहुत ही एक आम बीमारी है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको एक सिंपली कुछ योगा बताती हूँ। सबसे पहले अपने हाथों को ऊपर ले लें और इसी प्रकार से रिपीट करते हुए आपको 20 बार काउंटिंग करते हुए करना है। तो दोस्तों, आपको आप देख लिए कि ये कितना इजी और बहुत ही सिंपल सा योगा है। तो इसे आप डेली अभ्यास के साथ करेंगे तो जुकाम खांसी जैसे समस्याओं से आप छुटकारा पाएंगे। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।